इस लड़की को देखिए दोस्तों, इस लड़की से गलती से ये ब्रा गिर जाता है। उसके बाद दोस्तों ये दोनों लड़के इस लड़की को ऊपर मुड़कर देखते हैं। अभी ये लड़की यहाँ से चली जाती है। उसके बाद ये लड़का ब्रा को विन लेता है। अभी ये लड़का इस लड़के के पास ये ब्रा लेकर ब्रा को सूंघने लगता है। उसके बाद लड़की यहाँ आकर बोलती है यार 6 कपड़े थे। उसके बाद लड़की यहाँ आकर इस लड़के को बोलती है भैया तुम वहीं रुको, मैं अभी ब्रा लेने के लिए आती हूँ। उसके बाद इस लड़की का भाई यहाँ आ जाता है और इस लड़की के बारे में ये तीनों लड़के गंदी गंदी बातें करने लगते हैं। उसके बाद लड़की यहाँ खिड़की से ये ब्रा मांगने लगती है, लेकिन ये लड़का नहीं देता है। आगे इस वीडियो में क्या हुआ ये जानने से पहले है महादेव इस वीडियो को जो भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके उनके माता पिता को हमेशा खुश रखना और अपना कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। उसके बाद लड़की यहाँ आ जाती है। तभी ये लड़का इस लड़की को बोलता है बहन तुम